बुधवार रात 10 बजे गया दीनदयाल उपाध्याय रेल लाइन पे सासाराम के निकट करवंदिया और कहलेजा के बीच में मालगाड़ी के 13 डब्बे पटरी से उतर गए, जिसके चलते बहुत सारे ट्रेनों का आवागमन में विलंब हुआ। यात्रियों को परेशानी हुई। अब प्रशासन के द्वारा रेल लाइन को साफ किया जा रहा है।